हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू? माय सेल्फ वीरेंद्र कुमार एंड आई वेलकम यू ऑल टू द हिरक आईएएस यूट्यूब चैनल। इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू लर्न एंड डिस्कस अबाउट द वेरी प्रीशियस ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आवर कंट्री इंडिया that is totally dedicated to literary works. Yes friends, we are going to talk about the Sahitya Academy. So let's start the video. So friends, Sahitya Academy is the India's National Academy of Letters and it is an organization dedicated to the promotion of literature in the languages of India. Today, it has included 24 languages, including English. Also, it was founded on March 1954. It is supported by the independent of the Indian government. Its office is located in Ravindra Bhavan near Mandi House in Delhi. So, Ravindra Bhavan, this is the Ravindra Bhavan office building which also houses the Sangeet Natak Academy, Lalit Kala Academy along with Sahitya Academy. So friends, this is the emblem of Sahitya Academy. And why I am here to discuss about this Sahitya Academy is because recently we got the news about the fellowship awarded to the very famous writer. So we'll discuss about that news part also. First, we will discuss about the details of the Sahitya Academy. Sahitya Academy organizes national and regional workshops, seminars, and provides research and travel grants to authors, publishes books and journals, including the Encyclopedia of Indian Literature, and presents the annual Sahitya Academy Award of Indian Rupees 1 lakh. In each of the 24 languages, as I discussed, and as well as the Sahitya Academy Fellowship for Lifetime Achievement. So this is the very important part, Sahitya Academy Fellowship. It is like being the fellow of the Sahitya Academy itself. The Sahitya Academy Library is one of the largest multilingual libraries in India, with a rich collection of books on literature and allied subjects. It publishes two bi-monthly literary journals, that is Indian Literature in English and Samkalin Bharatiya Sahitya in Hindi. Sahitya Academy supports work in the following 24 languages, 22 of which are included in the 8th schedule of the Indian Constitution itself, alongside English and Rajasthani. So, point to be noted here that these two languages, English and Rajasthani, are not included in the 8th schedule of the Indian Constitution. Only 22, as of now, languages of India are included in the 8th schedule of the Constitution of India. These are the languages: Assamese, Bengali, Bodo, Dogri, English, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, Maithili, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Odia, Punjabi, Rajasthani, Sanskrit, Santhali, Sindhi, Tamil, Telugu, Urdu. So friends, the recognition of languages by Sahitya Academy is independent from the recognition of the languages by the 8th schedule to the Constitution of India. What does it mean? This means that
the total languages provided in the 8th schedule of India, that is 22, is not necessarily 100% matched with the languages recognized by the Sahitya Academy. That means this Rajasthani language is not included in the 8th schedule of the Indian Constitution. Now, I am taking you to the website of the Sahitya Academy directly. So friend, this is the website of the Sahitya Academy, that is the National Academy of Letters. Okay. So this website tells itself about it, and we'll learn about the details of the Sahitya Academy by Sahitya Academy and the website. It is written Sahitya Academy के बारे में, भारत की स्वतंत्रता के काफी पहले से देश की ब्रिटिश सरकार के पास भारत में साहित्य की राष्ट्रीय संस्था की स्थापना का प्रस्ताव विचाराधीन था। 1944 में भारत सरकार ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का यह प्रस्ताव सैद्धांतिक रूप से स्वीकार कर लिया था कि सभी क्षेत्रों में सांस्कृतिक गतिविधियों को प्रस्तावित करने के लिए राष्ट्रीय सांस्कृतिक ट्रस्ट का गठन किया जाना चाहिए। ट्रस्ट के अंतर्गत साहित्य एकेडमी सहित तीन एकेडमियां थी, मतलब साहित्य एकेडमी तो था ही, उसके अलावा दो और थी। स्वतंत्रता के पश्चात भारत की स्वतंत्र सरकार द्वारा प्रस्ताव का अनुसरण करते हुए विस्तृत रूपरेखा तैयार करने के लिए श्रृंखलाबद्ध बैठकें बुलाई गई। सर्वसम्मति से तीन राष्ट्रीय एकेडमियों के गठन का निर्णय हुआ, एक साहित्य के लिए, दूसरी दृश्य कला तथा तीसरी नृत्य नाटक एवं संगीत के लिए। लेकिन विचारधारों में यह मतभेद हुआ कि सरकार को जरूरी कदम उठाते हुए एकेडमियों की स्थापना करनी चाहिए अथवा इसे उन व्यक्तियों के लिए ठहरना चाहिए जो एकेडमियों की स्थापना के लिए आवश्यक नैतिक प्राधिकारी हैं। लेकिन संघ के शिक्षा मंत्री अब्दुल कलाम आजाद का विचार था कि यदि हमने एकेडमी के लिए नीचे से इसके विकास के प्रतीक्षा की तो शायद यह कभी स्थापित नहीं हो पाएगी, डिले हो जाएगा। यह महसूस किया गया कि सरकार के पास एकेडमियों के गठन के लिए पहल कदमी के सिवा कोई विकल्प नहीं है। सरकार द्वारा इस प्रक्रिया में किए जाने वाला कार्य पर्दा उठाने की तरह था। सरकार ने एकेडमियों का गठन किया, लेकिन जब एक बार गठन हो गया तब वे किसी नियंत्रण में नहीं रहे और उन्हें स्वायत्त संस्था के रूप में कार्य करने के लिए छोड़ दिया गया। मतलब तीनों एकेडमियां क्या हो गई, ऑटोनोमस हो गई, इंडिपेंडेंट हो गई। भारत सरकार ने संकल्प संख्या F64/51G2A दिनांक दिसंबर 1952 के माध्यम से साहित्य अकादमी नामक राष्ट्रीय साहित्यिक संस्था की स्थापना का निर्णय लिया, जिसको साहित्य अकादमी का विधिवत उद्घाटन भारत सरकार द्वारा 12 मार्च 1954 को किया गया था। सो जो हमारा स्थापना दिवस जो है साहित्य अकादमी का, वो संवैधानिक रूप से 12 मार्च 1954 को हुआ था। भारत सरकार के जिस प्रस्ताव में अकादमी का यह विधान निरूपित किया गया था, उसमें अकादमी की यह परिभाषा दी गई है, भारतीय साहित्य के सक्रिय विकास के लिए कार्य करने वाली एक राष्ट्रीय संस्था जिसका उद्देश्य उच्च साहित्यिक मानदंड स्थापित करना होगा। भारतीय भाषाओं में साहित्यिक गतिविधियों को समन्वित करना
एवं उनका पोषण करना तथा उनके माध्यम से देश की सांस्कृतिक एकता का उन्नयन करना होगा। हालांकि एकेडमी की स्थापना सरकार द्वारा की गई है, फिर भी यह एक स्वायत्त शासी संस्था के रूप में कार्य करती है। संस्था पंजीकरण अधिनियम 1860 के अंतर्गत इस संस्था का पंजीकरण 7 जनवरी 1956 को किया गया। भारत की नेशनल एकेडमी ऑफ लेटर्स दैट मींस साहित्य एकेडमी साहित्यिक संवाद प्रकाशन और उसका देश भर में प्रसार करने वाली केंद्रीय संस्था है तथा सिर्फ यही ऐसी संस्था है जो कि भारत की 24 भाषाओं जिसमें अंग्रेजी भी सम्मिलित है में साहित्यिक क्रियाकलापों का पोषण करती है। अभी हमने जैसे बताया कि भारत की संविधान के 8 शेड्यूल के अंतर्गत जो है केवल 22 भाषा ही दिया गया है, राजस्थानी भाषा और इंग्लिश जो है इस साहित्यिक एकेडमी के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितनी भाषाएं हैं साहित्य एकेडमी के अंतर्गत, तो 24 भाषाएं हैं, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। अद्यतन अपने गतिशील अस्तित्व द्वारा इसने अपने निरंतर प्रयासों से सुरुचिपूर्ण साहित्य तथा पढ़ने की स्वस्थ आदतों को प्रोत्साहित, संगोष्ठियों, व्याख्यानों, परिसंवादों, परिचर्चाओं, वाचन एवं प्रस्तुतियों द्वारा विभिन्न भाषिक और साहित्यिक क्षेत्रों में अंतरंग संवाद को जीवंत बनाए रखा है। कार्यशालाओं तथा व्यक्तिक अनुबंधों द्वारा पारस्परिक अनुवादों की गति को तीव्र किया है। पत्रिकाओं, विनिबंधों, हर विद्या के व्यक्तिक सृजनात्मक रचना संचयनों, विश्वकोशों, शब्दकोशों, ग्रंथ सूचियों, भारतीय लेखक परिचय कोश और साहित्य इतिहास के प्रकाशन द्वारा एक गंभीर साहित्यिक संस्कृति का विकास किया है। एकेडमी ने अब तक 6000 से ज्यादा पुस्तकें प्रकाशित की है। एकेडमी हर 19 घंटे में एक पुस्तक का प्रकाशन कर रही है। प्रत्येक वर्ष एकेडमी क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कम से कम 50 संगोष्ठियों का आयोजन करती है। इसके अलावा आयोजित होने वाली कार्यशालाओं और साहित्यिक सभाओं की संख्या प्रतिवर्ष लगभग 300 है। तो फ्रेंड्स, जो है ये जो है हमारे साहित्य एकेडमी के बारे में कुछ डिटेल्स है। अब हम लोग चलेंगे कि जो है हमने ये टॉपिक क्यों उठाया। साहित्य एकेडमी फेलोशिप जो है दिया गया है, रिसेंटली न्यूज में था, हमने इसलिए बताया कि पहले तो बेसिक्स हमने समझे कि साहित्य एकेडमी क्या है, कैसे काम करती है, कब इसका गठन हुआ और ये इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। सो लेट्स गो टू द न्यूज पोर्शन। टॉक अबाउट हिम, रस्किन बॉन्ड, एमिनेंट ऑथर रस्किन बॉन्ड हैज बीन अवार्डेड द साहित्य एकेडमी फेलोशिप, द हाईएस्ट ऑनर गिवन बाय द लिटरेरी ऑर्गेनाइजेशन साहित्य एकेडमी। ड्यू टू हिज इल हेल्थ द ऑनर वॉज गिवन टू हिम बाय द साहित्य एकेडमी प्रेसिडेंट माधव कौशिक एंड साहित्य एकेडमी सेक्रेटरी के श्रीनिवास राव एट हिज मसूरी रेजिडेंस। मिस्टर बॉन्ड्स सन वाज आल्सो प्रेजेंट ऑन द ओकेजन। सो दिस इज द फाइल फोटो ऑफ रस्किन बॉन्ड, यू कैन सी, एंड दिस इज फ्रॉम द डेक्कन हेराल्ड। एमिनेंट इंग्लिश ऑथर रस्किन बॉन्ड वाज अवार्डेड द प्रेस्टिजियस साहित्य एकेडमी फेलोशिप मसूरी हाउस। बॉन्ड वाज नेम्ड ए रेसिपिएंट ऑफ एकेडमी हाईएस्ट ऑनर इन सेप्टेंबर 2021। हाउएवर due to his ill health he could not be given the honor in person, right? Sahitya Akademi president, I have already told. Born about the Ruskin Bond, born on 19th May 1934 in Kasauli, Himachal Pradesh, Bond has been actively writing for more than 50 years and has written in various genres of literature including short stories, children's books, novels, autobiographical works. His notable works include Vagrants in the Valley, Once Upon a Monsoon Time, Angry River, Strangers in the Night,
ऑल रोड्स लीड टू गंगा, टेल्स ऑफ फॉस्टरगंज, लियोपोल्ड ऑन द माउंटेन एंड टू मच ट्रबल, द 1978 हिंदी फिल्म जुनून इज बेस्ड ऑन बॉन्ड्स हिस्टोरिकल नॉवेल ए फ्लाइट ऑफ पिजन्स, इंडियन रिवेलियन ऑफ 1857. सो यू कैन सी दैट रस्किन बॉन्ड्स इज सो मच फेमस, इंडियन गवर्नमेंट हैज अवार्डेड इन एडॉप्टेशन ऑफ हिज स्टोरीज वेयर एयर्ड ऑन दूरदर्शन एज द टीवी सीरियल एक था रस्टी एंड सेवरल ऑफ हिज स्टोरीज द नाइट ट्रेन एट देवली, टाइम स्टॉप्स एट सावली एंड आवर ट्रीज स्टिल ग्रो इन देहरा were included in the school curriculum in India as per the academy. Bond, who has written over 300 short stories, essays and novels and more than 30 books for children besides several other works, is the recipient of the Sahitya Academy Award in 1992. Academy's Bal Sahitya Puraskar in 2012, Padam Shri in 1999 and Padam Bhushan in 2019 among other prestigious awards. So you can see that Ruskin Bonds is so much famous and he is known for the literary works. He is the Indian resident. So friends, this was the thing that I wanted to discuss with you regarding this Sahitya Academy and this Sahitya Academy Fellowship. I hope that this video you must have liked. If you like this video, please press the like button and share this with your friends. If you are watching this for the first time, please subscribe the Hirak IAS.